फ्रेंड्स, मैं हूँ मानव। वेलकम टू मूवी शूवी। करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। अगर आपको कोई बोले कि यार रोम कॉम दिखा दो, अगर कोई आपको बोले कि यार कमिंग ऑफ एज कोई रोमांटिक मूवी दिखा दो, और कोई अगर आपको बोले कि यार इसके ऊपर हम थोड़ा सा चेरी ऑन द केक भी कर देंगे, इसके अंदर हम आपको ना थोड़ा सा रूटेड शूटेड सा भी दिखा देंगे जो आजकल का फ्लेवर है, तो आप बोलोगे अच्छा ये थोड़ा इंटरेस्टिंग सा कॉन्सेप्ट लग रहा है, जरा बताइए। तो एक वुमन है जो कि केरला से आती है, शोभिता ने उसका रोल बनाया है, सितारा उसका नाम है, और बहुत ही सक्सेसफुल सी इंटीरियर डिजाइनर है। केरला में है, हालांकि एक छोटे से गांव के अंदर, लेकिन बिग टाउन में जाके वो सक्सेसफुल भी होती है और इंडिपेंडेंट भी है, और तो शादी वादी करने का कोई खास इरादा है नहीं टिल शी मीट्स हर पार्टनर टू बी। और वो उसको काफी ज्यादा चार्मिंग लगता है। शेफ है वो। अब ये जो शेफ भाई साहब हैं, ये बोलते हैं कि यार शादी कर लो, कभी हम बॉयफ्रेंड है कि कभी नहीं है। तो ये कहती है अच्छा चलो सोच विचार में करते हैं। तो ये जो मूवी है एक्चुअली में डेवलप करती है कि इसके थॉट प्रोसेस में ये जो क्वेश्चन मार्क है ये आते क्यों है, और ये हंसी हंसी खुशी एक बारी में हाँ क्यों नहीं करती। तो वहां से एंट्री होती है एक फैमिली की जो कि केरला के अंदर है। इसकी हामी भरने के बाद तो क्या ये शादी जो है वो हो पाती है कि नहीं हो पाती है, क्योंकि जहाँ केरला में आप जाएंगे तो बहुत सारे फैमिली मेंबर्स इंक्लूडिंग इसकी दादी, इसकी मदर, इसके फादर, ये सब लोग आएंगे, और यहाँ पर बहुत सारे राज जो हैं वो बाहर आने शुरू हो जाएंगे। सोनाली कुलकर्णी का भी बहुत ही ज्यादा अच्छा सा लेयर्ड सा एक रोल है। तो तीन जनरेशन ऑलमोस्ट दिखनी शुरू हो जाती हैं। एक तो शोभिता का खुद का रोल हो गया, बड़ी मॉडर्न कंटेम्प्रेरी फॉरवर्ड लुकिंग, फिर उसकी मदर जो घर संसार में बिजी हो चुकी हैं, और एक और मान लीजिए दादी है जो सोसाइटी उसकी नॉर्म्स और उसके अंदर भरी हुई है। कभी कभी स्पार्क ऑफ चेंज नजर आता है। ये सारी चीजें आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो क्या आपको देखनी चाहिए कि नहीं देखनी चाहिए? मैं ये बोलूंगा, जब मैं इसको देख रहा था तो मेरा एक्सपीरियंस ये था कि यार जो इनिशियली थोड़े बहुत रोमांस के सीन है, वेरी यू वांट द कपल टू बी टुगेदर, वो वाले सीन काफी अच्छे तरीके से शूट भी हुए हैं। थोड़ी बहुत फ्रेशनेस भी है बिकॉज ऑफ द कपल, बट इट डाइज ऑफ वेरी वेरी क्विकली। वन, जिस एज ब्रैकेट में यहाँ पर इनको दिखाने की कोशिश करी है, उस एज ब्रैकेट से दोनों ही स्टार बड़े लग रहे हैं। उसके बाद जब केरला में शिफ्ट होता है ये सारा चीजें, वहां पर बातें जो है थोड़ी क्लीशे होने लग जाती हैं कि साउथ इंडियन को ब्रैकेट कर दो एक तरीके से, और नॉर्थ इंडियन है तो उसको पंजाबी पराठा बोल दो, तो इडली डोसा बोल दो। ये जो जो ब्रैकेटिंग है ये बहुत ही क्लीशे हो चुकी है। और उसके बाद जिस राज की बात हो रही है, वो राज को डिसफंक्शनल बोल देना कि हर एक फैमिली में ये होता है, ये भी मेरे के तरीके से, मेरे ख्याल से एक क्लीशे होता है। यू योर फैमिली माइट हैव सर्टेन राज, बट ये राज इस तरीके के नहीं होते हैं। ठीक है कि मतलब रिलेशनशिप्स डायनामिक्स के अंदर जो घुस जाती है बात। तो मेरे ख्याल से ये जो स्टोरी है ये बड़ी कन्वीनियंट है, अलग अलग जगहों से थोड़ा थोड़ा सा उठा लिए, थोड़ा सा मेरे ख्याल से मॉडर्न आउटलुक करने के लिए मॉडर्न वुमेन दिखा दिए, तो कहीं ना कहीं दीपिका पादुकोण के कॉकटेल वाले आपको ऐसा फील आएगी। फिर उसके बाद आपको ऐसा लगने लग जाएगा कि आप रूटेड होने लगे, तो फिर चेन्नई एक्सप्रेस का अगर आप ऐसा मान के चले गए, ज्यादा गांव खेड़े के अंदर हम चले गए, तो वहां पर कैस किस तरीके की फैमिली होगी। डिसफंक्शनल एस्पेक्ट आप बहुत ज्यादा रिसेंटली आप देख चुके हो। ठीक है, रिलेशनशिप डायनामिक्स, हस्बैंड वाइफ में ना बन पाने के रीजन क्या है, उसका इम्पैक्ट उसके चिल्ड्रन के ऊपर क्या होता है, यही सब आपको देखने को मिलेगा। और एंड में ये कल्बिनेशन आएगा कि क्या इससे सीख सकते हैं, क्या ब्रेव एनफ हो सकते हैं अपनी मैरिजेस के अंदर जो रिसेंट टाइम के अंदर हो रही है, या फिर थैंक यू वेरी मच कर रहे हैं। तो बड़ी ज्ञानी टाइप की मूवी है, और थोड़ी प्रिटेंशियस हो जाती है। एक्टिंग वाइज भी फर्स्ट हाफ थोड़ा ठीक ठाक है, जब तक थोड़ी सी लाइट हार्टेड मोमेंट्स है, उसके बाद मेरे ख्याल से जिस तरीके की लेयरिंग चाहिए स्पेसिफिकली दुल्हे राजा से, उनसे तो हुई नहीं ज्यादा एक्टिंग। शोभिता भी आई थिंक ओके है, मुझे कोई बहुत ज्यादा ग्रैम मटेरियल जैसे बनाने की कोशिश करी गई है यहाँ पर, जहाँ पर हिंदी इंग्लिश दोनों बोलना है, आपको डांस भी करना है, आपको कई मल्टीपल लेवल के एक्सप्रेशंस देने हैं, तो वहां पर कहीं थोड़ा बहुत मुझे ऐसा लगा कि शी इज नॉट फुली ट्रेन्ड एक्ट्रेस, ऐसी फीलिंग आई मेरे को थोड़ी सी। क्योंकि यहाँ पर बहुत वेराइटी ऑफ एक्सप्रेशंस और इमोशंस दिखाने थे, यहाँ पर सेकंड हाफ में बिल्कुल एक ही तरीके के इमोशंस, थोड़ा कंफ्यूजन स्टेट ऑफ माइंड के अंदर बड़े ही फ्लैट तरीके से चलता रहा। तो जो यहाँ मतलब एक्चुअली में एक अच्छी एक्ट्रेस जो होती वो थोड़ा सा ये नुआंसेस पकड़ लेती। मेरा मूवी शूवी स्कोर इसके लिए रहेगा 2 स्टार्स आउट ऑफ 5। इट कुड हैव बीन बेटर, इट कुड हैव बीन विदाउट क्लीशेज। जबरदस्ती का जो लेबलिंग है वैसे भी मुझे तकलीफ होती है, चाहे वो किसी को इडली सांभर बोल दो, या किसी को कोई पराठा बोल दो, या फिर बोल दो कि नॉर्थ ज्यादा सुपीरियर है या फिर साउथ ज्यादा सुपीरियर है। ये सब जस्ट लीव इट बिहाइंड यार। एवरीबडी इज एन इंडियन एंड एवरीबडी कैन अंडरस्टैंड ईच अदर्स कल्चर वेरी वेरी इजीली। उनके रीजन में क्या हो रहा है, ऐसा कोई रॉकेट साइंस नहीं है। बाय बाय।